भांडेर में एसडीओपी कर्णिक श्रीवास्तव एवं भांडेर थाना प्रभारी शशि कुमार की संयुक्त कार्यवाही। भांडेर में दिन पर दिन बिना रॉयल्टी को लेकर ओवरलोड ट्रकों की आवाज आई है और बढ़ गई थी, जिसे आज भांडेर पुलिस के द्वारा उचित कार्रवाई की गई है। पल पल की अपडेट देते हुए हमारे जिला संवाददाता आलोक शुक्ला की खास रिपोर्ट।